सांस लेंगे, छोड़ेंगे, पूरा लूज रखेंगे। और आगे आएंगे। बॉडी लूज रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। देवेंद्र सिंह आनंद। कहाँ से आए हैं? ऐसे पूना से। ओके, क्या क्या दिक्कत था आपको? मेरा फ्रोजन शोल्डर था और एक अपना लेफ्ट लेग और राइट लेग में अपना डिस्टेंस प्रॉब्लम थी। ओके, अभी कैसा महसूस कर रहे हैं ट्रीटमेंट लेने के बाद? सर 2 ट्रीटमेंट के बाद ही इतना अच्छा लग रहा है कि मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। इट इज़ वेरी वेरी गुड, मतलब टोटली इट्स अ वर्ल्ड एक्सपीरियंस। ओके, वीडियो के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं आप? सर मैं यही कहना चाहूँगा कि लोग जैसे मैंने लापरवाही पे काफ़ी देर से सर के पास आया। आपको जब भी थोड़ा बहुत भी दर्द वगैरह होता है तो सर के पास आइए और ट्रीटमेंट लीजिए। वाकई में मतलब इनके जैसे कोई ट्रीटमेंट दे नहीं सकता है। ओके, थैंक यू सर। सर